तो फाइनली दोस्तों जू का सारा सफाई हो गया और सुबह के टाइम था तो मैंने अपने सारे पेट्स के लिए भीगी हुई रोटी लेके आया। तो सारे पेट्स को ना खोलती है भाई। आ जाओ बहुत ज़्यादा शोर मचाया हुआ है सुबह से। आ जाओ शाबाश शाबाश भाई माशाल्लाह माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो यार आप सब। दोस्तों आज हम सारे बटेरों को छोड़ने वाले हैं मास्टर गेज में। भाई मास्टर गेज से मैंने सारी तरपाली हटा दी है और बिल्कुल सब कुछ रेडी है, बस अपने बटेरों को पकड़ना है और सीधा मास्टर गेज में छोड़ने वाला है। लेकिन सबसे पहले मैंने चेक करना है कि हमारे बटेर किस हाल में है भाई। वो उठ चुके हैं या अभी भी सो रहे हैं। ये देखिए आ जाओ माशाल्लाह माशाल्लाह हमारे सारे बटेर ना उठ चुके हैं भैया। और एक ये वाला बहुत ज्यादा ढीला लग रहा है और एक वो वाला बहुत ज्यादा ढीला लग रहा है। अभी क्या वजह है भाई, अभी इनको चेक करता है। मुझे तो बहुत ज्यादा डर लगा। जाओ तुम यहाँ पे आ जाओ। क्या हुआ यार, तुम्हें क्यों इतनी ज्यादा ढीली लग रही हो? बीमार तो नहीं हो तुम यार, सब्र करो। नहीं माशाल्लाह बहुत ज्यादा एक्टिव है, बस सुबह सुबह के टाइम है इस वजह से ना ये थोड़ा सा ढीला लग रहा है। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह, शाबाश चले जाओ शाबाश शाबाश। ये देखे भाई सारे बटेर अब यहाँ पे मैं छोड़ने वाला हूँ। शाबाश उड़ के चले जाओ, उड़ के भाई ये ले चले जाओ। शाबाश शाबाश, तुम भी चले जाओ। आ जाओ तुम भी इस साइड पे चले जाओ। तो दोस्तों सारे बटेरों को मैंने छोड़ दिया मास्टर गेज में और वो दोनों उधर पे आखिर में चली गई। एक यहाँ पे रह गया और दूसरा इसका पार्टनर ये रहा भाई। ये एक बहुत ज़्यादा ढीला लग रहा है। अब मुझे पता नहीं है कि ये बीमार है कि क्या मसला है इनको। तुम भी चले जाओ शाबाश, बाकी दोस्तों के साथ चले जाओ उधर पे शाबाश। तो दोस्तों आप बटेरों को मास्टर गेज में छोड़ के ना मैंने अच्छा किया या बुरा, ये तो आप लोगों ने यार कमेंट में बताना है। क्योंकि हमारा मास्टर गेज माशाल्लाह बहुत ज़्यादा बड़ा है, यहाँ पे ये लोग बहुत ज़्यादा खुश रहेगा। अब इन्होंने ना चोंच मारना शुरू कर दिया और वो तो उधर पे पहले से ही डाइट पे लगा हुआ है। ये देखे भाई। और दोस्तों मैं मास्टर गेज से बाहर जाने वाला हूँ क्योंकि यहाँ पे एक तो हमारे सारे परिंदे ना डिस्टर्ब हो रहे हैं और दूसरा बाहर बहुत ज़्यादा काम बाकी है भाई। अभी मैंने कबूतर के गेज में भी जाना है क्योंकि 2 दिनों से मैंने कबूतर के बच्चे चेक नहीं की कि वो जिंदा भी है या नहीं। और दूसरा यार मैंने कलरफुल फिश का पानी चेंज करना है। 3 दिन हो गई उसका पानी बहुत ज़्यादा गंदा हुआ है, तो मैंने उनका पानी भी फाउंटेन से चेंज करना है। हमारे फाउंटेन का पानी कितना ज़्यादा ग्रीन हो चुके हैं, बहुत ज़्यादा गंदा पड़े है और इसमें ना हमारे फिश भी नजर नहीं आ रहे। उस कोने में बैठे हैं सारे, लेकिन हमें अच्छी तरीके से वो नजर नहीं आ रहे हैं। तो मैंने जल्दी से जल्दी ना इसका पानी भी चेंज करना है। और बाकी सबसे पहले मैंने कबूतर का गेज चेक करना है। कबूतर के बच्चे भाई, कबूतर के बच्चे जिंदा भी है या नहीं। 2 दिनों से मैंने इनके बच्चे चेक नहीं किए कि वो जिंदा भी है या नहीं। बाहर आ जाओ, बाहर मस्ती न करो, मस्ती बिल्कुल नहीं करो। छोड़ो तुम उधर पे चले जाओ और मैंने अभी तुम्हारे बच्चे चेक करना है। ये देखे माशाल्लाह दोनों बच्चे काफी ज्यादा बड़े हो गए भाई। ये देखे बहुत ज्यादा एक्टिव भी है माशाल्लाह माशाल्लाह। अब ये ना मुझे बहुत ज्यादा गुस्से से देख रहा है, तो मैं इनके बच्चे वापस रख देता हूँ। तुम भी चले जाओ और ये तुम भी चले जाओ शाबाश। दोनों बच्चों को मैंने वापस इनके नस्ट में रख दिया और ये वापस आएगा अपने नस्ट पे। देखो भाई दोस्तों मैं ये वाला बाल्टी लेके आया। फाउंटेन से सारी मछली उठा के ना इस बाल्टी में डाल देती है और फाउंटेन का पानी बिल्कुल चेंज करना है भाई, बहुत ज़्यादा गंदा हो चुकी है। फाउंटेन को मैंने मुकम्मल खाली कर दिया। अब इसमें थोड़ा कचरा बाकी है, इनको मैंने अभी साफ करना है और साफ करने के बाद ना ये वाला फिश मैंने वापस इसमें शिफ्ट करना है भाई। ये देखे सारे फिश को मैंने इस बाल्टी में डाल दी है। तो अभी जल्दी से जल्दी इनका थोड़ा सा सफाई करना है। साफ करने के बाद ना मैं इनके लिए ताज़ा पानी लेके आता हूँ और सारे फिश यार वापस शिफ्ट करते हैं क्योंकि छोटी सी बाल्टी में मैंने फिश को रखा है। ऐसा ना हो कि ये यहाँ पे तंग हो के मर न जाए भाई। ठीक है अभी थोड़ा सा सब्र करो, यहाँ के लिए मैं आप लोगों के लिए ताज़ा पानी लेके आता हूँ, फिर आप लोग वापस चले जाएंगे। ठीक है सब्र करो, थोड़ा सा सब्र बस। तो फाउंटेन को मैंने वापस भर दिया ताज़ा पानी से और अभी सारा फिश यार यहाँ पे शिफ्ट करते हैं भाई। ये देखिए भाई सबसे पहले मैं बड़ा वाला फिश यहाँ पे शिफ्ट कर देता हूँ भाई। यही चला गया भाई माशाल्लाह। तुम भी चले जाओ, गोल्ड फिश चले जाओ शाबाश। ताज़ा पानी में ये मछली कितनी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। ये देखिए भाई। और अभी मैं इनके लिए डाइट भी लेके आया। डाइट यहाँ पे डाल देते हैं क्योंकि ताज़ा पानी में ना इनको डाइट अच्छी सी नज़र आ जाएगा और ये बहुत प्यार से खाएगा। अभी चेक करे भाई कि ये कितनी ज़्यादा प्यार से खाएगा डाइट। शाबाश। अब चेक करते हैं कि ये डाइट खाने के लिए ऊपर आता है कि नहीं। मैं थोड़ा सा साइड पे हो जाता हूँ और ये ऊपर आएगा डाइट खाने के लिए।
माशाल्लाह माशाल्लाह। अब कितनी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है, ये देखिए भाई बहुत खूबसूरत लग रही है। तो दोस्तों अब मैं ज़्यादा सी इनको डिस्टर्ब नहीं करूँगा, यहाँ से मैं चला जाता हूँ। ये लोग यहाँ पे डाइट भी करेगा क्योंकि बहुत ज़्यादा थक गई। मैंने उनको ना दूसरे जगह पे शिफ्ट किया था जब मैं इनका पानी चेंज कर रहा था, तो ये थोड़ा सा ना थक गई है। ये यहाँ पे आराम भी करेगा और डाइट ना ये आराम से खाएगा, कोई मुश्किल नहीं है। आ जाओ थोड़ी देर बाद डाइट का कोई मसला नहीं है भाई। बहुत ज़्यादा तेज़ धूप निकल आया और इसीलिए मैंने पूरा मास्टर गेट को भी कवर कर लिया क्योंकि ये धूप सीधा मास्टर गेट के अंदर चला जाता है और उधर भी यार हमारे सारे परिंदे ना बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होते हैं, इसीलिए मैंने पूरी मास्टर गेट को एक कवर कर लिया। और दूसरा यार रिबिट हाउस के ऊपर भी मैंने ये वाला तरपाल बिछाया। भाई रिबिट किधर है? 2 रिबिट हमारा इधर पे है। आ जाओ तुम यहाँ पे ऊपर आ जाओ ना, इधर पे ऊपर चले जाओ, शाबाश। सो दोस्तों अब मैं कोशिश करता हूँ इंशाल्लाह जल्दी से जल्दी ना अपने अंगूरा रिबिट के लिए फीमेल लेके आऊँ क्योंकि ब्रीडिंग का सीजन स्टार्ट है और ये भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो गया है, तो इनके लिए ब्रीडर पेयर लेके आना है। कि मिट्टू सब क्या आ जाओ बाहर, आ जाओ बाहर, आ जाओ, शाबाश। सो दोस्तों मिट्टू को मैंने बहुत दिनों के बाद बाहर निकाल दिया, लेकिन माशाल्लाह ये मेरे साथ इतना ज़्यादा टीम है ना कि ये कुछ भी गुस्सा नहीं करते। जितने दिनों के बाद भी मैं बाहर निकालूं इनको, ये गुस्सा कभी भी नहीं करेंगे। सही बोला मैंने मिट्टू? और बेटा मैंने सही बोला? तुम बिल्कुल गुस्सा नहीं करते, मुझे पता है। और ये देखे दोस्तों इनके अब ताज़ा ताज़ा पर निकल आना शुरू हो गए, ताज़ा ताज़ा बाल बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगेगा अब कुछ दिनों के। ओए क्यों काटा तुमने मुझे? तो दोस्तों मैंने थोड़ा सा इनका सिफत किया और इन्होंने मुझे ना काटना शुरू कर दिया। बोल शाबाश चले जाओ अंदर, चले जाओ, शाबाश वापस चले जाओ वापस। तो दोस्तों बस ये आज का वीडियो, उम्मीद करता हूँ कि वीडियो अच्छी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो के लिए प्यारा सा लाइक। मिलेंगे कल इंशाल्लाह एक और वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।